हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप ठीक ही होंगे। तो आज हम आए हैं अपने पुराने घर साइड। जगह का नाम है बल्लड़ी। आपने शायद ही सुना होगा क्योंकि काफ़ी बैकवर्ड एरिया ये। यहाँ इस जगह को बहुत कम लोग जानते हैं। बट हम घर में बैठे बैठे बोर हो रहे थे लॉकडाउन में, तो हमने डिसाइड किया कि हम पिकनिक बनाते हैं। तो हमारे ब्रदर सिस्टर आए हैं यहाँ पे ब्लॉग शूट करने और हम भी आ गए उनके साथ। तो सबसे पहले तो हम आपको ये प्लेस बताते हैं। यहाँ पे बहुत अच्छा प्लेस है। यहाँ पे प्लेन एरिया है और बहुत हाइट पे वाटरफॉल भी है। फ़िलहाल तो हम आपको ये प्लेन एरिया बता सकते हैं क्योंकि वाटरफॉल जो है वो बहुत हाइट पे है। वहाँ जाते जाते काफ़ी देर हो जाएगी और वहाँ नाइट स्टे करना पड़ेगा, बट हम आपके लिए रिस्क भी लेंगे। तो देखिए आगे वीडियो को। सो गाइस, कैसी लगी आपको ये हमारी जगह? फ़िलहाल तो हम आपको इतना ही बता सकते हैं। वैसे तो हाइट में एक वाटरफॉल भी बहुत अच्छा, बट हम अभी गए तो काफ़ी लेट हो जाएंगे, फिर नाइट स्टे करना पड़ेगा। नाइट स्टे के लिए हमारे पास कुछ है नहीं सामान, बट फिर भी हम ट्राई करेंगे ऊपर जाने का। फ़िलहाल तो हम आपको इतना बता सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारे अभी ठाकुर, ये विशाल ठाकुर, ये हमारी सिस्टर, और ये फ़िलहाल हमारी बन रही है मैगी। तो किस किस को पसंद है मैगी वो कमेंट में ज़रूर बताएं। और ये बाकी जुगाड़ अभी हमारा ये है, हमने और भी बड़ा कुछ डिसाइड करा है, बट आप जस्ट वीडियो को वॉच करिए। हमारी मैगी बनके हो चुकी है तैयार। ये देखो हमारे अभी ठाकुर जी इसको सर्व कर रहे हैं, और ये देखो मनु खा रही है, और ये जैस्मीन, और भी काफ़ी लोग हैं, बट वो हाइट पे गए हैं, वो तो नाइट स्टे करेंगे। लेकिन हमारा यहीं तक था टूर, पर हम देखते हैं, उनसे वीडियो मांगेंगे, हम इसमें डालेंगे। ये देखो ये और मांग रही है, इसका पेट अभी तक नहीं भरा। बहुत टेस्टी है यार। टेस्टी है यार। कैसी बनी है मनु? बहुत टेस्टी। कैसी भाई जी? कैसी है जैस्मीन? हम तो अब ऐसे तू तो हाथ से दिया केड़ा। कुछ है भाई। चलो चलो, हर कुछ है। तूने मैगी खत्म कर दी है। वैसे देख लो, मेरी तो है। मुझे सबसे कम हाँ, मिली तू है। खत्म कर चुकी नहीं, तो। नहीं, तो गाइस अब हमारा प्लान है, किसका बताओ? किसका है? नमकीन चावल। नमकीन चावल बनने को तैयार हैं अब। सब पे फायदे नहीं। ओए कम डाल लड़की। बस मैं बस। ओ यार मिर्च तीखी होनी चाहिए। अरे यार खाया नहीं जाएगा मेरे से। मिर्च तीखी। अरे यार मैं कैसे खाऊंगी, आप सब खा लेंगे ना। यार ये क्या, इसने तो सारे ये क्या बोलते हैं इसको, प्याज सारे नीचे फेंक दिए। एक तो प्याज भी बहुत अच्छे हैं हमारे। देख ये प्याज हम घर से नहीं लाए थे, सबसे बड़ी बात तो यहीं पे लगे हुए मिल गए, क्योंकि यहाँ पे ये जो है ये पुराना घर था किसी का, तो यहाँ पे रहते थे लोग, तो अब नहीं रहते यहाँ पे। तो यहाँ पे प्याज लगे हुए मिल गए हमें, बहुत अच्छी बात तो ये है हमारे लिए। चावल धो। हम अब चावल धोते हैं। चलो करो, ये मैं काम मैं करती हूँ। तेरा प्यारी लास्ट सब्जी है तो जोड़ दे। और ये मनु जी हमारे भाई चावल, ओ भाई रानी